सावधान ओडिशा पुणी सृष्टि हेब आउ एक लघुचाप हेब प्रबल वर्षा 27 तारिख में ओडिशा रे आउ एक लघुचाप सृष्टिर संभावना। एही सबु जिला को रही अधिक विपद, रुहंतु सावधान। हाँ दर्शक बंधु, पुणी सृष्टि हेबाकु जाउछि आउ एक लघुचाप, होई पारे ओडिशा रे प्रबल वर्षा। आईएमडी अनुसार देशर उत्तर पूर्व झारखंड और पश्चिमबंग उपर थिबा लघुचाप आसंता 2 दिन में दुर्बल होइजिबो। तेबे 19 रु 22 जून मध्य राज्यर केतेक स्थान में प्रबल वर्षा हेबार संभावना रही। 25 जून पर्यंत अधिकांश अंचल में स्वल्परू मध्यम वर्षा एवं 40 रु 50 किलोमीटर बेगरे पवन बहिबार आशंका रही। आईएमडी कहिछि 26 जून सुधा मौसुमी देशर समस्त अंचल को आसिबो। आंचलिक पाणीपाग केन्द्र अनुसार 21 और 22 जून में मयूरभंज और केन्दुझर में अधिक वर्षा हेबार संभावना रही। गुरुवार हीराकुद में 32.6 मिलीमीटर, संबलपुर 19.3 मिलीमीटर, झारसुगुड़ा 17.4 मिलीमीटर, तालचेर 16.4 मिलीमीटर, राउरकेला 15.5 मिलीमीटर और अनुगुल 15 मिलीमीटर वर्षा रेकर्ड करा जायछि। जून 15 तारिख सुधा राज्य में 42% न्यूनता थिबा वर्षा गत 4 दिन में लघुचाप प्रभाव में भल वर्षा हेतु पूरण होइछि। सिमिलपाल और बरेही पानी रे प्रबल वर्षा होइतिबा बेले सुवर्णरेखा नदीर जलस्तर विपद सीमा अतिक्रम करिछि। ब्यूरो रिपोर्ट, श्रीक्षेत्र टीवी।